प्रशांत किशोर के नेतृत्व में जन स्वराज के जो कार्यकर्ता हैं वो आज सड़कों पर निकले हैं प्रदर्शन करने के लिए विभिन्न मुद्दों को लेकर। पटना एयरपोर्ट के पास जो है यहाँ देखिए जन स्वराज के जो कार्यकर्ता हैं वहाँ जबरदस्त जो है संघर्ष देखने को मिल रहा है। बिहार विधानसभा घेरने निकले जन स्वराजियों पर अब पुलिस बल प्रयोग कर रही है। लाठियां चलाई जा रही है। यहाँ पे देखिए हल्का लाठीचार्ज भी जो किया जा रहा है। मुख्य सचिव ने सरकार की ओर से ये अभी हम लोग के डेलीगेशन को आश्वस्त किया है कि 7 दिन के अंदर अंदर इन मांगों पर सरकार का क्या रवैया है, क्या सरकार का जवाब है।